गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट मु सोनाली स्वागत करुच्ची मो चैनल बायोलॉजी सोनाली रे। तो आज आम देखा क्लासिफिकेशन ऑफ बर्ड्स रो सेकेंड क्लास। तो फर्स्ट क्लास रे मु दीटा सुपर ऑर्डर विषय कही। तो तुमको मु डिस्क्रिप्शन में लिंक देदेवी जो मैंने भी B.Sc थर्ड सेमिस्टर रे पढ़ुच से मैंने जाकि तुम सब पेपर 5, 6 और 7 तुम क्लास सब लिंक पाइज। तो आज देखा सुपर ऑर्डर थर्ड जोटा अच्छी इम्पेनाई। तो इम्पेनाई ता विषय जाना पूर्व समस्त अनुरोध अच्छी मो चैनल को सब्सक्राइब कर, वीडियो पसंद थे लाइक और शेयर कर। तो बेसिकली ये जदि सुपर ऑर्डर को देखा दि सुपर ऑर्डर इनक्लूड फ्लाइटलेस एक्वाटिक बर्ड्स तार जी उड़ी पारती ना जो मैंने है फ्लाइटलेस एक्वाटिक बर्ड्स से मैंने है। देयर फोर लिम्ब आर मोडिफाइड इनटू पेडल्स कहीं को पहरबारे साहाय्य करे है से जेहेतु पेडल टाइप कहीं मैंने पेडलिंग करेंगे स्विमिंग करेंगे से कौन थाए जो फोर लिम्ब अच्छी से मोडिफाइड होगी तुमर पर मतलब जो डेणा न होगी से जगह पेडल होता है। तो दिस सुपर ऑर्डर इनक्लूड ओनली वन ऑर्डर। तो कौन से ऑर्डरटा देखा से अच्छे स्पेनिसिफॉर्म। तो बेसिकली स्पेनिसिफॉर्म विषय जानिबा देखो फाउंड इन साउथर्न हेमिस्फीयर एंड द अंटार्कटिका। तो बेसिकली साउथर्न हेमिस्फीयर हो बा अंटार्कटिका रे माने देखा मिलता। दीज आर फ्लाइटलेस एक्वाटिक बर्ड्स। बॉडी होची स्ट्रीमलाइन और फीदर कंपैक्ट स्केल लाइक कवरिंग द एंटायर बॉडी। तो बेसिकली फीदरटा कंपैक्ट थाए और स्केल टाइप थाए जोटा कि टोटाल बॉडी रे कवर होकी रही थाए। फैटी इन्सुलेटिंग लेयर अंडर द स्किन जेहेतु मैंने अंटार्कटिक रे रहते अंटार्कटिक तुम जान अंटार्कटिका हूँ सबुठू ठंडा जगह है। तो सेठी से निजको केमिति गरम कमी रखिए तेणु फैट थाए जोटा कि इन्सुलेटिंग लेयर हिसाब से काम करे स्किन तले रही है। फोर लिम्स आर मोडिफाइड इनटू पेडल आउ दे आर यूजफुल फॉर स्विमिंग है जोटा मुझे आगुरी कहती। टोज वेव्ड फॉर स्विमिंग एयर सेक एब्सेंट जेहेतु मैंने एक्वाटिक एम एयर सेक एब्सेंट थाए है। तापर बिग फिश इटिंग। तो एम बिगटा केम थाए थंटटा केम थाए माछ खाइबापी जमी सुविधा हम से प्रकार बिगटा थाए है। तार वन एग ले एट द टाइम व्हिच इनक्यूबेटेड ऑन द फीट। तो गोटे गोटे समय केवल गोटे ही अंडा दे था से इनक्यूबेट कर फिट्रे। तो बेसिकली तुम समस्त जान यार एग्जांपल कौन जोटा हूँ पेंगुइन तुम जान है पेंगुइन हूँ यार एग्जांपल। आम लास्ट सुपर ऑर्डर देखा जोटा हूँ फोर नियो ना थाए। तो बेसिकली यहाँ हूँ बहुत सबुठू लंगेस्ट सुपर ऑर्डर है ता विषय आम शीघ्र शीघ्र पढ़ा बहुत गुड़ा सुपर ऑर्डर जेहेतु अच्छे आम शीघ्र शीघ्र कंप्लीट करवा। तो फास्ट हूँ देख दि सुपर ऑर्डर इनक्लूडेड मॉडर्न फ्लाइंग बर्ड है। विंग्स आर वेल डेवलप्ड इंटरलॉकिंग मेकानिज्म इन फीदर है। रेस्ट्रिक्टेड रेगुलरली अरेंज टीथ आर absent sternum is keel flight muscles are well developed oil gland is present pygostyle is present skin is neonathum है। तो बेसिकली एटा तार रहा आउ कौन कौन अच्छी देख रिब्स आर अनसिनेटेड है। तापर प्रोसेस तापर एटा सब रहा तार। तो एम देखा केतेटा तार ऑर्डर अच्छी है। गाभी फॉर्म माने कौन गाभिया माने होची सीमियो किंबा फॉर्म है। तो एमाने बेसिकली कौन थी मेराइन डाइविंग बर्ड से माने है माने बेसिकली मेराइन रे जाइकिना सेठी से माने उड़ीकी सेठू से तार खाद्य ग्रहण कर समुद्र तुम देखी बहुत गुड़ा चढ़ई समुद्र ऊपर बसी था है मेराइन डाइविंग बर्ड से माने। लेग शॉर्ट आउ सेट फार बैक। तार टोज होची वेव्ड जोटा स्विमिंग रे साहाय्य करे। नेक्स्ट हूँ देख दीज बर्ड्स शोज पावरफुल फ्लाइट दे कैच फिश एंड क्रूटासियन बाय डाइविंग जेहेतु से मैंने उड़ीकिना पानी भी ऊपर बसती से बेसिकाली सेठू से मैंने तार कौन कहती माछ को बा क्रूटासियन मान को सब क्रूस्टासियन मान को ग्रहण करती। माइग्रेटरी इन नेचर एमाने कौन थी गोटे स्थान आ गोटे स्थान को से जाती है अनुकूल वातावरण देखिए से गोटे जगार आ गोटे जगह जाती। तार एग्जांपल दे कॉमन लून है तार एग्जांपल। सेकेंड ऑर्डर देखा पोडिसी पेफॉर्म है। तो यार पोडिसी पेफॉर्म देखा जदि तार कैरेक्टर कौन दीज आर फ्रेश वाटर एक्वाटिक बर्ड्स है विथ रुडिमेंटारी टेल बिल कंप्रेस पॉइंटेड
ଆଉ ଦେଖ front toes with broad lateral vein like lobe, nail broad and flattened, feed on fish and crustacean, migratory in nature। ତାପରେ ଦେଖ यार एग्जांपल आमे देखि परबा किए हबो, ग्रिप्स यार एग्जांपल हबो हैला, पोडिसेप्स एबानक एग्जांपल हबो। ऑर्डर जदि 3 देखबा प्रोसेला रिफॉर्म हैला, तो देख प्रोसेला रिफॉर्म रे तार जदि आमे देखिबा बेसिकली ओशियन बार्ड से माने विथ विंग स्पैन अप टू 12 फीट हैला। तापर देख बिग लॉन्ग हुक एट पिक आउटे तुमको बेसी आ किसी एक्सप्लेन करूनी, ऑलरेडी तुम ये विषय जानिच, एथु तुम दुई तीन टा कैरेक्टर लिखले भी बहुत लंबा लॉन्ग क्वेश्चन हो, तेणु तुम देखा तुमको कौ पॉइंट गुड़ाक बहुत इजी अच्छी ताकू नहीं कि तुम लिखिदेव है। विंग्सटा तांकर नेरो लॉन्ग आ पॉइंटेड थाए, फीट होची वेब्ड एंड स्ट्रॉन्ग हाइंड क्लोज। तब देखो ये पॉइंटा भी लिखिपार, टेल होची शॉर्ट राउंडेड। तापर यहाँ देख सोरिंग एंड माइग्रेटरी बार्ड, एम बेसिकली माइग्रेटरी बार्ड था। स्कल शोज लार्ज नाजाल ग्लैंड, एम नाजाल ग्लैंड गोटे थाए, लार्ज बहुत बड़ नाजाल ग्लैंड थाए है। तो बेसिकली एग्जांपल देखो डायोमेडेट आ गोटे अच्छी प्यूफिनस है, यहाँ हूँ तार एग्जांपल। ऑर्डर 4 जो देखा पेलेसानिफॉर्म, तो पेलेसानिफॉर्म रे देख बेसिकली एमाने एक्वाटिक फिश इटिंग बार्ड्स, लार्ज बार्ड विथ शॉर्ट लेग एंड लार्ज वेब टोज, जोटा कि तांको स्विमिंग करिबारे मदद सहायता करे। अपर मांडिबल फ्लैटेंड एंड हुक एट टिप, ताको हुक थाए, ताको टिप रे हुक थाए, आ ताको जो अपर मांडिबलटा फ्लैट थाए। लोअर मांडिबल हाज ए पाउच है, पाउच टाइप रो थाए है, लूज स्किन थाए। टेल शॉर्ट थिबो, बीक आर लॉन्ग विथ वाइड गेप, कहीं ना एमान को कौन थाए माछ को कैच करिबार अछि, तेनु ताकर लंबा बीक थाए है। इट इंक्लूड पेलिसान डाटर, तापर देख जिनेट एंड कोर्मोरांट है। तो बेसिकली पेलिसानस हूँ यार एग्जांपल। तापर देख ऑर्डर 5 देखा सिसोनिफॉर्म, तो सिसोनिफॉर्म रे देख नेक हूँ लॉन्ग स्लेंडर फ्लेक्सिबल, लेग हूँ लॉन्ग, बिल इज लॉन्ग स्ट्रेट शार्प डिगर लाइक। तापर देख मेंडल एंड आउटर टोज हूँ वेब्ड एट बेस। तापर देखो मेनी माइग्रेटरी इंक्लूड हिरन्स, तापर इग्रेट, तापर स्टॉर्क, तापर फ्लामिंगोस है। तो यार एग्जांपल होची आर्डिया देख आउ गोटे प्लाटालिया है। तापर देख नेक्स्ट अच्छे देखा आनसेरिफॉर्म्स है। आनसेरिफॉर्म्स बेसिकली लार्ज कन्स्पिक्यूअस वाटर बार्ड से माने। तापर देख बिल हूँ एम ब्रॉड थी, फ्लैट थी, कॉम्ब लाइक मार्जिन है फॉर स्टेनिंग फूड पार्टिकल्स है। तो विंग हूँ यूजुअली नेरो एंड पॉइंटेड, टेल हूँ शॉर्ट, फीट हूँ तार वेब्ड है, पोहरिबार साहाय्य करे। टंग हूँ थिक आउ फ्लेसी है। माइग्रेटरी बार्ड से माने माइग्रेटरी बार्ड जो कि डग, स्वान, गीज, तापर टील, पोचार्ड, एगुड़ा सब तार एग्जांपल, एगुड़ा सब आसीबो है। तो देख जदि आम देखा ऑर्डर 7 फाल्कनिफॉर्म, तो फाल्कनिफॉर्म हूँ बेसिकली एमाने बार्ड्स हूँ प्रे टाइप, मैंने शिकारी है, शिकार करती। बीक इज शॉर्ट आउ कर्व कहीं थाए, जेहेतु शिकारी बीकटा यही प्रकार कर्व होकर रहा को शिकार करिबारे साहाय्य करिवो है। तो यही प्रकार बेसिकली थंटटा थाए। तापर फीट हूँ स्ट्रॉन्ग एंड पावरफुल, ताको विथ हुक क्लोथ, कहीं एमती जो ये एमती पंजा गुड़ा एमती बाहर थी है, एमती हुक टाइप रो थी है, कहीं झापटिकी कौन हो यहाँ गोड़ गोड़ू यही प्रकार हुक टाइप रो थी पाद गुड़ाक है, जो टोज गुड़ाक, कहीं कौन गोटे शिकार को धरबार अच्छी है, धरवाई सुविधा हुए है। अडाप्टेड फॉर ग्रास्पिंग एंड द होल्डिंग ऑफ द प्रे। अपर मांडिबल लॉन्गर एंड हुक एट द टिप फॉर टियरिंग फ्लैश। तापर हालो स्ट्रंग, दे आर स्ट्रंग फ्लाइज है। प्रिडाटर और स्कार्भेंजर इनक्लूड्स कौन भल्चर लाइक, भल्चर जानी तो भल्चर एम आसवे, आउ कौन सब काइट, ईगल, तापर बुजार्क, तापर हक, फाल्कन, जी तुम शिकारी पक्षी समस्ते यार अंडर जी है।
तापर ऑर्डर 8 देखा गालीफॉर्म गालीफॉर्मटा हूँ बेसिकाली एम होती टेरेस्ट्रियल और गेम बार्ड्स है लेग हूँ स्टोन आउ ऑन फीदर तापर देख हाइंड टार्सस जो अच्छी टार्सस कौटा थाए टार्सस हूँ पादर थाए ना जो अच्छे हाइंड पछपट जो टार्सस अच्छी विथ ए स्पूर इन मेल है गोटे छोटिया स्पूर टाइप थाए क्लज हूँ कौन सर्ट स्ट्रंग आउ ब्लंट आउ बीक हूँ सर्ट आउ स्टोन तब नेक्स्ट देख एम देखा आम जदि लेग हूँ आडाप्टेड फॉर रनिंग एट द टाइम्स विथ पावरफुल शॉर्ट फ्लाइट इनक्लूड कौन पेट्राइड्स क्विल टर्की आउ कौन कौन सब टर्की लिखिदे फाउल गोटे आसो पिकक गोटे आसो एगुड़ा तार एग्जांपल तुम एगुड़ा सब एग्जांपल दे पार तापर देख जब आम देखा ऑर्डर 9 देखा ग्रुइफॉर्म तो ग्रुइफॉर्म बेसिकली स्मॉल आउ लार्ज ग्राउंड बार्ड्स है सोर बार्ड्स है हे तब माने माने कौन कूल बसी था माने पोखरी कूल हो कि समुद्र कूल हो नदी कूल माने बेसिकली रही था ग्राउंड बार्ड माने हैव वीक पावर ऑफ फ्लाइट माने बेसी उड़ी पारती नहीं लेग हूँ लॉन्ग बीक हूँ हेवी स्लाइड वेब्ड ऑन ट्रोज तापर देख हेलक्स टोटाली एब्सेंट थाए आ कील हूँ रिड्यूस्ड फीड ऑन फिश रेप्टाइल आउ मोलस्क एम खाद्य रूपे ग्रहण करती तो बेसिकली हूँ एम एग्जांपल हम क्रेन तापरे रेल किंबा बुस्टार्ड ऑर्डर 10 देखा डायट्रिपिंग फॉर्म तो बेसिकली एथरे देख दीज आर एक्सटिंक्ट बार्ड माने है एम ऑलरेडी एक्सटिंक्ट बार्ड टेल्स हूँ एमकर कौन सॉरी टॉल बार्ड्स आउ विथ मासिव हेड एंड शार्प टियरिंग बिक है हेलक्स हूँ स्मॉल पेल्विक लार्ज तापर प्रेड ओपन स्मॉल मामल दैट दे रन डाउन जो एक्सटिंक्ट ऑलरेडी एक्सटिंक्ट है डायट्रीमा है टोटली एक्सटिंक्ट है तापर देख ऑर्डर 11 देखा जो काराड्री फॉर्म तो बेसिकली एम देख एम शोर डुएलिंग एक्वाटिक बार्ड्स फीड ऑन फिश बीक हूँ वेरियसली मॉडिफाइड एंटीरियर टोज वेब्ड तापर देख वार्डर एंड द गुड फ्लेयर्स है तापर आउ देखा फ्लाइज है फ्लायर्स माने माने भल कि उड़ी पारती तापर हेलक स्मॉल आउ एब्सेंट तापर नेक्स्ट देख इनक्लूड कौन जी प्लोभर्स लेपविंग तापर सेंड पाइपर एगुड़ा तार एग्जांपल हम ऑर्डर 12 जो देखा कोलम्बी फॉर्म मैंने ग्रेन आउ फ्रूट इटिंग बार्ड्स है बेसिकली शस्य उपरे बा फल खाइके माने बची था तो स्लेंडर एम बिकटा ताले स्लेंडर थी लेग आर कौन पर्चिंग स्किन थिक एंड सॉफ्ट बीक इज यूजुअली शॉर्ट एंड स्लेंडर एक प्योर व्हाइट एम जो अंडाटा प्योरली व्हाइट थाए यंग्स आर फेड ऑन मिल्की फूड प्रोड्यूस्ड इन द क्रॉप है तापरे जदि एम एग्जांपल देखा पिजन डोव तापरे सेंड ग्राउज तापरे डोगो एगुड़ा हूँ तार एग्जांपल तापर देख ऑर्डर 13 देखा कुकुली फॉर्म तो कुकुली फॉर्म रे बेसिकली फीड नॉट आडाप्टेड फॉर ग्रास्पिंग है जो फीड अच्छी पाद अच्छी बेसिकली माने ग्रास्पिंग काम करे नहीं यंग डू नॉट ग्रो डाउन फीदर टेल इज लॉन्ग ब्रूड पैरासाइटिक है माने ब्रूड पैरासाइटिक थांती ले देयर एग इन द नेस्ट ऑफ अदर बार्ड्स ता माने कौन ए माने अलगा पसार थिबा जो अंडा गुडा को पके देबे आ सेठी निज अंडा को रखी देबे है ता माने अलगा नेस्ट अलगा मान को बार्ड्स मान को नेस्ट माने बेसिकली निज अंडा को रखी थांती है द टोज आर 4 इन नंबर विंग्स लॉन्ग पॉइंटेड माइग्रेटरी माने माइग्रेटरी थांती जोटी कुकू कोएल तापर क्रो तुम जान एगुड़ा सब तार एग्जांपल आसो तापर नेक्स्ट हूँ ऑर्डर 14 सीटासी फॉर्म तो बेसिकली फ्रूट इटिंग बार्ड माने फल को खाई था बीक हूँ स्टोन आ स्ट्रंगली हुड टंग हूँ थिक आ फ्लेसी फीदर आर ग्रीन ब्लू येलो रेड आउ टेल हूँ पॉइंटेड तापर देख तमें कौन अपर मांडिबल हूँ मुवेबल है तो 4-5टा पॉइंट मुझे तुमको कहीदेली है तापर एम बेसिकली फ्रूट इटिंग माने इटर माने कौन पैरट होते मकाओ तापर देख टुकाटू
तापर पाराकिट एगुड़ा हूँ तार एग्जांपल। ऑर्डर 15 देखा स्ट्रिंगी फॉर्म। तो स्ट्रिंगी फॉर्म होची हेड इज लार्ज आउ राउंडेड थिबो। नक्चरनाल बार्ड्स है। नक्चरनाल बार्ड माने कौन रात माने बेसी एमानकर गतिविधि बेसी थाए। नक्चरनाल बार्ड प्रे है हंटिंग स्मॉल मामाल एंड रेप्टाइल्स है। रात माने बेसी शिकार बाहरती। तेणु एम आईज हूँ लार्ज डायरेक्टेड फॉरवर्ड रेटिना कंटेन मेनी रोड्स जेहेतु एम नक्चरनाल रात बेसी एमकर तुम देख बेसी एमकर कौन एक्टिविटी थाए। तेणु एमकर आखि जो देखा शक्तिटा अधिक थी। हेन्स इट इज सी इन द नाइट टाइम है। तापर अपर आईलाइड कौन थी आईलिडटा लार्ज थी। बीक हूँ शॉर्ट हुक्ड शार्प। तापर इयर हूँ ओपनिंग लार्ज है। बेसिकली जोड़ा हूँ आम जान ग्रीन हॉर्न ओल बा पेचा ता विषय तुम जान। तापर नेक्स्ट 16 नंबर देखा केप्री मुलगी फॉर्म। तो बेसिकली लेग हूँ वीक आउ विंग हूँ स्ट्रॉन्ग है। जोड़ा हूँ बीक हूँ शॉर्ट फ्लेक्सिबल विथ एनॉर्मस गैप। तापर देख ब्रिस्टिल अराउंड द नोस्ट्रिल। तापर नक्चरनाल बार्ड्स एमाने मध्य नक्चरनाल बार्ड्स थांती फीडिंग ऑन इंसेक्ट ऑन विंग्स है। आ बेसिकली एम जो एग आर लेड ऑन द ग्राउंड इन द बुश है। बुश रे बा घास भितर माने अंडा को तले दियंती। नाइट जार होची तार एग्जांपल है। तापर ऑर्डर 17 देखा केते देखो केते ऑर्डर अछि यार। ऑर्डर 17 होची एपोडी फॉर्म। तो बेसिकली दीज आर स्मॉल बर्ड्स। तापर देखो ग्रेगारी फॉर्म इंसेक्टिवोरस बर्ड अर्थात इंसेक्ट को खाद्य रूपे ग्रहण करती। विंग्स होची तांकर कोन लॉन्ग नेरो अडाप्टेड फॉर रैपिड फ्लाइट। तापर टेल होची शॉर्ट और डीपली फोर्क्ड। गैप ऑफ माउथ वेरी लार्ज। बीक शॉर्ट एंड हुक्ड। फीड विथ 4 टच ऑल डायरेक्टेड फॉरवर्ड। तो यार मध्य एग्जांपल देखो एपुस किंबा ट्रोकिलस होची यार एग्जांपल। ऑर्डर 18 देखिबा कॉलीफॉर्म। कॉलीफॉर्म होची स्मॉल बर्ड। टेल होची लॉन्ग शॉर्ट लेग विथ शार्प क्लॉज फॉर क्लाइंबिंग द ट्री। क्रेस्ट ऑन द हेड। तापर फीदर हेयर लाइक है। तर माउस बर्ड्स ऑफ साउथ अफ्रीका है। माउस बर्ड्स माने बेसिकली साउथ अफ्रीका रे देखा जाती। तापर देखो ऑर्डर 19 देखिबा कारासी फॉर्म। कारासी फॉर्म रे सेमती देखो बीक होची स्ट्रॉन्ग। इट इज यूज्ड टू कैच फिश। थर्ड एंड फोर टोज आर फ्यूज्ड एट द बेस माने फ्यूज हो जाती फ्यूज ही थांती। आ बीक लॉन्ग हेवी एंड शार्पली पॉइंटेड। नेक्स्ट इज बिल्ड इन द ट्री होल। एमाने गछर होल ले बा कणा भितरे से माने बसा करके रहती। बेसिकली इंक्लूड बी इटर है रोलर होपे तापर हॉर्नबिल है। एटा होची तार एग्जांपल। ऑर्डर जब देखा 20 जो अच्छी ट्रोगोनिफॉर्म। बेसिकली इंसेक्टिवोरस माने है आउ सॉलिटरी एका जीवन यापन करती। बेस ऑन द बिग हेयरी बेस ऑफ बिग हेयरी थाए। बिल शॉर्ट स्ट्रॉन्ग एंड वाइड। बेस ऑफ नोस्ट्रिल कवर विथ कौन ब्रिस्टिल लॉन्ग टेलटा लॉन्ग है। आउ कौन एम फीड करती जाइगोडाक्टिव लोकस। तार 2 टोज इन फ्रंट आउ 2 टोज होची बिहाइंड ताको कहा जाए यही प्रकार है। जाइगोडाक्टिव लोगस है। तापर देखो एम देखा इनक्लूड कौन ट्रोगन्स है जोटा एशिया और आफ्रिका रे देखा जाए। तब देखो पीसी फॉर्म। पीसी फॉर्म रे बेसिकली माने इंसेक्टिवोरस बर्ड इंसेक्ट को खाद्य रूप ग्रहण करती। अडाप्टेड फॉर क्लाइंबिंग ट्री ट्रंक आ एमाने मध्य जाइगोडाक्टिलस है। तापर देखो एम बीक हूँ एम स्ट्रॉन्ग अडाप्टेड फॉर वुड कटिंग। टंग हूँ लॉन्ग आर्म विथ स्पाइन एंड एट टिप। टेल हूँ फीदर स्ट्रॉन्ग एंड सपोर्ट फॉर बॉडी। एग आर लेड इन द ट्री होल। ट्री होल माने अंडा दियंती। एमान भितर किए आसो वुड पिकर तापर हनी गुड गाइड तापर टोकेन एमान हूँ तार एग्जांपल। तापर लास्ट ऑर्डर देखा ऑर्डर 22 जो पासेरी फॉर्म। तो बेसिकली ये देखो पर्सिंग बर्ड एमाने फीड अडाप्टेड फॉर पर्सिंग। फ्रंट टोज आर फ्री and hallux long and movable adapted for various habitat
more than half of total number of bird species is included in this order बुझिपाल तो जेतिकी भी अच्छी तार अधारू अधिक स्पेसीज एमान भितर आए देख केते गुड़ा एग्जांपल दे देछि है तो तुम ए बेसिकली 2-3टा एग्जांपल मन को जोड़ा अच्छी स्पेरो क्रो मैना एगुड़ा अच्छी तार बेसिकली मन रखी था तो यहाँ है तुम क्लासिफिकेशन ऑफ बर्ड्स आम टोटाल कंप्लीट है आशा करूँ तुमको वीडियो पसंद आसी नेक्स्ट क्लास में आम गोटे नुआ टॉपिक आनिबा थैंक यू।